हाय गाइस, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग। आज मेरे पास हुंडई की आई है सेंटा फे। हुंडई सेंटा फे पेट्रोल वर्जन गाड़ी है। गाड़ी के अंदर फॉल्ट क्या है, इंजन नॉइज़ है। तो उन सभी कस्टमर के लिए जो गाड़ी को रखते हैं, गाड़ी की केयर नहीं करते हैं, अपनी गाड़ी की केयर आप खुद अपने हाथ से कर सकते हैं। उन सभी कस्टमरों के लिए बहुत छोटी सी वीडियो एक है। सबसे पहले आपको लेके चलते हैं हम इस ऑयल गेज के ऊपर। देखिए इसकी कंडीशन क्या है, देख पा रहे हैं आप। इतना ज़्यादा कहते हैं ऑयल के अंदर थिकनेस है कि इंजन के अंदर ऊपर ऑयल आ नहीं रहा है। ठीक है, अच्छा अब इसका रीज़न क्या है। इंजन के अंदर आ गया साउंड। मैं अभी आपको साउंड सुना रहा हूँ गाड़ी का। रेस बस ओके, बंद कर दो गाड़ी को। अभी देखा आपने इस गाड़ी को स्टार्ट किया, इतनी ख़तरनाक आ रही है नॉइज़। अच्छा, किसी मैकेनिक ने बोला कि इसके पिस्टन आवाज़ कर रहे हैं, तो कस्टमर गाड़ी मेरे पास लेके आ गया। कस्टमर का जो भाई है वो हमसे काम करवाता है, और जो जिसकी गाड़ी है वो कहीं इधर उधर काम करवाता है। तो उसने बोला कि जो है मेरा मैकेनिक है नावेद, उसके बाद गाड़ी लेके जाओ आप, और वो आपको सही से करेगा डायग्नोस क्या प्रॉब्लम है। तो हमने डायग्नोस किया। मुझे इंजन की साउंड, इंजन के अंदर साउंड है, बट इंजन की पिस्टन की साउंड नहीं है। ये साउंड जो क्या कहते हैं, टाइमिंग चैन के जो होते हैं क्लच, उसकी साउंड है ये। ठीक है, तो अभी इसको भी हम फाइंड आउट करेंगे, इसको प्रॉब्लम को सही करेंगे, फिर आपको फिर दिखाएंगे आपको हम। लेकिन कहने का मतलब ये जो वीडियो मैं बना रहा हूँ इसलिए बना रहा हूँ, जो भी कस्टमर लोग हैं वो लोग अपनी गाड़ी का ऑयल टाइमली चेंज किया करें। ऑयल चेंज ना करने की वजह से ये प्रॉब्लम ऐसी आती है। जब ऑयल जो है कि जब ऑयल की जो है थिकनेस बढ़ जाती है, अंदर गाढ़ा होता है ऑयल, तो सही से भी सर्कुलेशन नहीं होता इंजन के अंदर। सेम लाइक जब ब्लड सर्कुलेशन होता है ना, वही होता है ऑयल सर्कुलेशन। इस तरीके से ब्लड गाढ़ा हो जाएगा तो हार्ट अटैक आ जाएगा, कोलेस्ट्रॉल बढ़ जाएगा। उसी तरीके से इंजन की भी इधर होता है, ऑयल गाढ़ा हो जाएगा तो ऊपर ऑयल फिर नहीं आएगा ऊपर। तो अभी मैं आपको इस गाड़ी का पूरा हर चीज़ खोल के दिखाता हूँ, फिर आपको शेयर करता हूँ। ये देखिए, इसको मैंने सब पूरा ओपन कर दिया है। इसका मैंने न्यू इंस्टॉल कर दिया है एक VVT गियर, अभी ये इंस्टॉल करना बाकी है। और देखिए इसके मैंने ये ओपन किया है। इसका ऑयल पैन मैं आपको दिखा रहा हूँ, कितना ग्रीस हो गया, ऑयल ग्रीस। देखिए भी आप, ये देखिए ये ग्रीस हो गया, ग्रीस ऑयल। ये देखिए, ये सिर्फ और सिर्फ किस लिए हुआ है, लेट ऑयल चेंज करने का नतीजा। लेट ऑयल जो है चेंज नहीं करना चाहिए, टाइमली ऑयल चेंज करिए। भले आप 2-3-4 किलोमीटर पहले चेंज कर दीजिए, वो ज़्यादा बेहतर रहेगा, लेकिन लेट मत करिए ऑयल चेंज करना। फ्रेंड्स, मैंने इंस्टॉल कर दिया इसके टाइमिंग चेन। एक येस का मार्क है, एक येस का मार्क है, ओके। और ये इसका हो गया क्रैंक टाइमिंग, ये क्रैंक का हो गया। ये हो गया केम, एग्जॉस्ट केम, इनटेक केम। अब इसको पूरा पैक करते हैं, फिर गाड़ी करते हैं स्टार्ट, फिर आपको दिखाते हैं पहले की नॉइस में है कि नहीं है। गाइस, गाड़ी रेडी हो गई। देखिए साउंड बिल्कुल हो गया है परफेक्ट। ओके।